गांव के कोने में बसा हुआ वो पुराना पीपल का पेड़, मिट्टी की सोंधी खुशबू और छत पर गिरती बारिश की बूंदें, यही सब तो था जो आदि को अपने गांव की सबसे ज्यादा याद दिलाता था। आदि एक सीधा सादा लड़का जो शहर की भागदौड़ से दूर अपने छोटे से गांव गाजीपुर में रहता था। उसका दिल भी उतना ही साफ था जितनी गांव की हवा। हर साल जैसे ही पहली बारिश होती, वो अपने खेतों की ओर भागता। उसे मिट्टी में भीगना, पानी में दौड़ना, बादलों को निहारना बेहद पसंद था। और उसी बारिश में एक दिन स्वाति उसकी जिंदगी में आई। बारिश उस दिन थोड़ी तेज थी। आदि हमेशा की तरह खेत के पास पीपल के पेड़ के नीचे खड़ा होकर भीग रहा था। तभी गांव के नए मास्टर जी की बेटी स्वाति अपने छाते के साथ मंदिर जा रही थी। पैर फिसला और वो कीचड़ में गिर पड़ी। आदि बिना कुछ सोचे दौड़कर उसके पास पहुंचा। अरे संभालो खुद को, कुछ चोट तो नहीं लगी? स्वाति ने पहली बार उसकी आंखों में देखा सच्ची चिंता, सच्चा अपनापन। और बस वहीं से शुरू हुई उनकी कहानी। आदि हर रोज अपनी साइकिल से खेत जाता, लेकिन अब वो रास्ता कुछ और खास लगने लगा था, क्योंकि अब रोज उसे वहाँ स्वाति दिख जाती थी। कभी मंदिर में, कभी तालाब के पास और कभी स्कूल के सामने। दोनों की दोस्ती धीरे धीरे गहराने लगी। बारिश में वो दोनों एक ही छाते में चलते, लेकिन दिल का मौसम तो कब का भीग चुका था। स्वाति हंसती थी तो आदि को लगता जैसे सारी दुनिया खिलखिला रही हो। एक दिन दोनों ने गांव के मेले में मिलकर एक वादा किया, एक दिन हम अपनी दुनिया खुद बनाएंगे, जिसमें ना कोई रोक टोक होगी, ना कोई दीवारें। लेकिन गांव में मोहब्बत इतनी आसानी से कबूल नहीं होती। जात पात, समाज, मर्यादा, इन सब ने उनकी कहानी को गुनाह का नाम दे दिया। स्वाति के घरवालों को जब ये बात पता चली तो उन्होंने उसका रिश्ता किसी और गांव में तय कर दिया। उस साल की आखिरी बारिश हो रही थी। आदि उसी पीपल के पेड़ के नीचे खड़ा था। आंखें नम थीं और दिल भी। तभी स्वाति आई, बिना छाते के। मैं जा रही हूँ, शायद हमेशा के लिए, आदि ने धीरे से कहा। क्या कुछ नहीं हो सकता? स्वाति की आंखें भी भर आईं। काश मोहब्बत को समाज की इजाजत की जरूरत ना होती। दोनों भीगते रहे, एक दूसरे की आंखों में सपने भीगते रहे, और वक्त अपनी चुप्पी में सब कुछ बहा ले गया। आदि आज भी उसी गांव में है। पीपल का पेड़ वही है, मिट्टी की खुशबू अब भी वैसी ही है। फर्क सिर्फ इतना है कि जब बारिश होती है वो छत पर नहीं जाता, ना खेतों की ओर दौड़ता है। वो बस बैठा रहता है और आसमान से गिरती हर बूंद में स्वाति की यादें ढूंढता है। कभी कभी हवा उसके कानों में फुसफुसा जाती है। मैं भीगती नहीं, अब सिर्फ याद बनकर बरसती हूँ।